हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। तो आज गए थे हम बर्नआउट कैफे अपनी संडे राइड पे। तो वहाँ हमें दिखी इंडिया की वन ऑफ द मोस्ट लिमिटेड बाइक इन इंडिया, डुकाटी पानेगाले V4S 1100 सीसी में आती है विद 4 सिलेंडर्स। टर्मिगोनी एग्जॉस्ट लगा है इसमें, विच कॉस्ट अप्रॉक्स 7 lakhs। 6 गियर्स की बाइक है, ट्रैक रेडी है, बोथ रोड लीगल है एंड ट्रैक लीगल है। और ये रेड कलर में आती है, फिलहाल अभी ये ब्लैक रैप्टो हुई हुई है। सो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करो और इसकी एग्जैक्ट वैल्यू क्या है आपकी नज़रों में मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना।